हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। जो भी चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है इंग्लिश ग्रामर का टॉपिक लिंकिंग वर्ड्स। लिंकिंग वर्ड्स को हम कनेक्टिंग वर्ड्स, जॉइनिंग वर्ड्स भी कहते हैं, यानी इनमें से इनको कुछ भी कह सकते हैं। लिंकिंग वर्ड्स के नाम से बच्चों को, छोटे बच्चों को पढ़ाया जाता है। कनेक्टिंग वर्ड्स भी बोला जाता है, जॉइनिंग वर्ड्स भी बोलते हैं, लेकिन बड़े बच्चों को ये कंजक्शंस के नाम से पढ़ाया जाता है ये टॉपिक। चलिए हम सबसे पहले देखते हैं कि लिंकिंग वर्ड्स होते क्या हैं। लिंकिंग माने लिंक करने वाले, जोड़ने वाले, जो दो सेंटेंस को या दो वर्ड्स को कनेक्ट कर देते हैं, इसलिए इनको लिंकिंग वर्ड्स या कनेक्टिंग वर्ड्स कहते हैं। ए लिंकिंग वर्ड इज ए वर्ड दैट जॉइंस टू वर्ड्स, टू फ्रेजेस और टू सेंटेंस। यानी लिंकिंग वर्ड जो होता है या तो दो वर्ड्स को ज्वाइन करता है, दो फ्रेजेस होंगे उनको ज्वाइन करेगा, या दो सेंटेंस होंगे, दो सेंटेंस होंगे या दो सेंटेंसेस जो होंगे उनको ज्वाइन करने में हेल्प करता है। आज हम सिर्फ 3 लिंकिंग वर्ड्स के बारे में स्टडी करेंगे, एंड, बट और। छोटे बच्चों को सेकंड क्लास तक इन्हीं लिंकिंग वर्ड्स के बारे में स्टडी कराई जाती है। चलिए सबसे पहले हम एंड के बारे में देखते हैं कि एंड का प्रयोग कहाँ होता है। एंड को हम हिंदी में बोलते हैं और। एंड इज यूज्ड टू जॉइन टू सिमिलर आइडियाज़। अगर सिमिलर आइडियाज़ होते हैं या सिमिलर सेंटेंस होते हैं तो उनको ज्वाइन करने के लिए एंड का प्रयोग करते हैं। जैसे ये हो गया ब्रेड बटर। ब्रेड बटर साथ में यूज होते हैं तो इसको क्या बोलेंगे, ब्रेड एंड बटर, ब्रेड और बटर। बैट बॉल, बैट बॉल साथ में खेले जाते हैं ना, बैट और बॉल साथ में हम खेलते हैं तो इसका क्या प्रयोग करेंगे, बैट एंड बॉल, बैट और बॉल। चलिए हम कुछ सेंटेंस देखते हैं कि किस तरीके से हम एंड का प्रयोग करते हैं उन सेंटेंस को ज्वाइन करने में। द केक इज डिलीशियस, द केक इज फ्रेश। यानी केक क्या है, फ्रेश होगा तभी तो डिलीशियस होगा, अगर वो रखा हुआ होगा तो वो टेस्टी नहीं होगा। तो ये सिमिलर आइडियाज़ हो गए। तो क्या होगा, द केक इज डिलीशियस एंड फ्रेश, यानी केक डिलीशियस है और फ्रेश है। आई लाइक टू ईट फ्रूट्स, आई लाइक टू ड्रिंक जूसेस। यानी सिमिलर आइडियाज़ है लगभग कि मैं जूस भी पीना पसंद करता हूँ और फ्रूट्स खाना भी पसंद करता हूँ। तो और आएगा ना तो एंड। आई लाइक टू ईट फ्रूट्स एंड ड्रिंक जूसेस। ठीक है, कि मैं फ्रूट्स खाना पसंद करता हूँ और जूसेस पीना भी पसंद करता हूँ। अब सेकंड ज्वाइनिंग वर्ड है वट। वट को हिंदी में कहते हैं लेकिन या पर। ठीक है, लेकिन बोलेंगे, पर बोलेंगे। चलिए देखते हैं कि इसका प्रयोग कहाँ करते हैं। एंड बट इज यूज टू जॉइन टू डिफरेंट आइडियाज़ या अपोजिट वर्ड्स हो। ठीक है, या अपोजिट वर्ड्स हो या डिफरेंट आइडियाज़ हो तो उनको ज्वाइन करने के लिए हम बट का प्रयोग करते हैं। जैसे हम देखते हैं कुछ सेंटेंस। चाइल्ड इज स्मॉल, चाइल्ड इज थॉटफुल। यानी बच्चा छोटा है लेकिन क्या है, थॉटफुल है। द चाइल्ड इज स्मॉल बट थॉटफुल। बच्चा छोटा है लेकिन क्या है, थॉटफुल है, तो इसलिए बट का प्रयोग करेंगे। माई मदर इज ओल्ड, माई मदर इज हेल्दी। अगर ओल्ड होते हैं तो क्या होते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, डिजीजेज होती है, लेकिन क्या है, मेरी मदर ओल्ड है लेकिन कैसी हैं, हेल्दी हैं, बट हेल्दी। माई मदर इज ओल्ड बट हेल्दी। मेरी माँ बूढ़ी हैं लेकिन हेल्दी है। ठीक है, नेक्स्ट लिंकिंग वर्ड है और। और को हिंदी में बोलते हैं या। और का प्रयोग जब चॉइस होती है 2 या 3 तो उनमें से किसी एक चॉइस को चूज करने के लिए और का प्रयोग करते हैं। बी यूज और टू शो अ चॉइस बिटवीन 2 और मोर ऑप्शंस। 2 या 2 से अधिक ऑप्शंस हैं, उसमें से अगर चूज करना है, चॉइस करनी है तो हम और का प्रयोग करते हैं। इज इट मंडे, इज इट
ट्यूसडे, तो क्या होगा, दोनों तो एक साथ नहीं हो सकते, तो क्या होगा, इज इट मंडे और ट्यूसडे, या तो मंडे है या ट्यूसडे है, दोनों में से कोई एक ही होगा। यू वॉन्ट आइसक्रीम, यू वॉन्ट पिज़्ज़ा, यानी तुम आइसक्रीम चाहते हो या पिज़्ज़ा, चूज करना होता ना, ऑप्शन देते हैं कि आपको क्या खाना है, वो तो वही है। यू वॉन्ट आइसक्रीम और पिज़्ज़ा, या तो तुम्हें आइसक्रीम चाहिए या पिज़्ज़ा, ठीक है। तो और का ऑप्शन दिए गए, दो में से चूज करना है तो और का प्रयोग करते हैं। चलिए अब हम कुछ एक्सरसाइज को सॉल्व करके समझते हैं इन तीनों के प्रयोग के बारे में। इन सर्कल द लिंकिंग वर्ड्स इन द सेंटेंस, यानी आपको ना सर्कल करना है लिंकिंग वर्ड्स में। तो क्या देखते हैं कहाँ का लिंकिंग वर्ड है, द रूम इज नीट एंड क्लीन। तो अभी हमने किस किस के बारे में लिंकिंग वर्ड्स के बारे में स्टडी की, एंड, बट और, तो जहाँ जहाँ होगा उस पर हम सर्कल करेंगे। तो इसमें कौन सा है, एंड, ये लिंकिंग वर्ड है, दो सेंटेंस को ज्वाइन कर रहा है, द रूम इज नीट और द रूम इज क्लीन, तो दोनों को ज्वाइन करने के लिए क्या है, एंड क्लीन, द रूम इज नीट एंड क्लीन। स्मिता एंड आरती आर माई सिस्टर्स, तो इसमें कौन सा लिंकिंग वर्ड है, स्मिता आरती को ज्वाइन करने के लिए एंड। थर्ड है सी इज स्लो बट केयरफुल, यानी वो स्लो है लेकिन कैसी है, केयरफुल, तो क्या है इसमें लिंकिंग वर्ड, बट। यू लाइक एप्पल और मैंगो, तो क्या है दोनों में चूज करना है, चॉइस बतानी है, तो इसमें लिंकिंग वर्ड है और। मोहन प्लेज क्रिकेट और फुटबॉल, मोहन या तो क्रिकेट खेलता है या फुटबॉल खेलता है, दोनों में से कोई एक खेलता है, तो इसमें क्या होगा, लिंकिंग वर्ड और। रेनू वर्कड हार्ड बट कुड नॉट पास इन एग्जाम, तो इसमें क्या, बट, उसने बहुत हार्ड वर्क किया लेकिन पास नहीं हो सकी, तो इसमें क्या लिंकिंग वर्ड, वट। डू यू लाइक टी और कॉफ़ी, तो इसमें लिंकिंग वर्ड क्या है, और, चाय या कॉफ़ी। सुप्रिया इज इंटेलिजेंट एंड हार्ड वर्किंग, यानी सुप्रिया इंटेलिजेंट भी है और हार्ड वर्किंग भी है, तो इसमें लिंकिंग वर्ड है एंड। इस तरीके से आप इजीली वर्कशीट को सॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल, प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें।